हेलो गाइस, आपने कभी काजू का पेड़ देखा है? शायद देखा होगा, लेकिन मैं लाइफ में पहली बार देख रहा हूँ। ये देखो, ये है काजू का पेड़। इसमें कुछ काजू भी लगे हुए हैं ऊपर में। ये देखो, इसके जस्ट पास में एक नींबू का पेड़ भी है जिसमें ढेर सारे नींबूज हैं। ये देखो, छोटे छोटे अभी ग्रीन ग्रीन से। यहाँ काफ़ी अच्छे अच्छे पेड़ हैं। चलो मैं एक मेहंदी का पेड़ भी दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखो, ये है मेहंदी का पेड़, ऑल नेचुरल। चाहिए आप लोगों को? बोलो बोलो।